नहीं हमारे करीब वो देखो हसनैन की ऐसी भट्टी है देख के हसनैन बोला भाई मैं नहीं आऊंगा करीब। हाँ, जंगल जंगल में घूम रहे हैं। साउथ अफ्रीका का जंगल आई मुंबई से पढ़ हाँ चलो अब आगे की तरफ चलते हैं। गफूर भाई क्या कॉलेज पढ़ने लेके जा रहे हो क्या? हाँ यार इधर गफूर भाई क्या है इधर? अलग दिखो हमारा पुराने जैसे वो नहीं आता हाँ भूल भुलैया की हवेली होती भाई। यहाँ पे हम कुछ देखने आए, यहाँ पे लोग बोलते हैं यहाँ भूतों का बसेरा है। हम चेक करते हैं इधर, बाकी असल में भूत भूत है या नहीं है भाई। इधर आएंगे अपन हवेली लग रही है ना मंचुलिका। पूरा कहाँ चमगादड़? अबे चमगादड़ की आवाज है। अबे भाई चमगादड़ की आवाज तो सुनो यार, चेक करो। इसके अंदर भी है। अबे बोलने चमगादड़ है यहाँ पर आई थिंक। नहीं गफूर भाई दिख रहे तो नहीं है, ऊपर तो नहीं है। गफूर भाई बोल रहे हैं बहुत सारी चमगादड़ होती हैं, वो हम चेक करने के लिए आए इस कॉलेज के अंदर, क्योंकि कुछ रूम काफ़ी टाइम से बंद हुए हैं। आवाज़ तो आ रही है, वहाँ से तो नहीं आ रही। किसी परिंदे की आवाज़ आ रही है। बड़ा है कॉलेज तो बहुत बड़ा है। कोई भी नहीं पड़ता यहाँ पे इस तरह। बोले दीवार पे जो कोटी है चमगादड़ की, वो देखो सामने। कोई यहाँ कोई मुर्गियाँ थोड़ी तो आएंगी, पंछी और चमगादड़। अच्छा तुमने जो देखा था, तुमने कहाँ देखा था? यहाँ से देखा था। यहाँ से बहुत सारी देखी थी। अरे गंज है मतलब, ये है इधर। अभी तो नहीं है फिर। ये आवाज़ें आ रही है ना, वहाँ तो उस तरफ से आ रही है। ये बड़ा कॉलेज है, छोटा लाइट मार के देख लो ना। नहीं अंदर दिख रहा है, सब देख ले, लाइट है अंदर, कुछ भी नहीं है। देख लो उसने दिख रहा है। अबे कुछ भी नहीं है। देख ब्लैक बोर्ड है सामने, ब्लैक बोर्ड है। तो भाई बता रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे चमगादड़ हैं, पर हमको नज़र नहीं आ रहे। नज़र हमको आएंगे तो फिर आपको भी दिखाएंगे। अभी हमको नज़र नहीं आ रहे चमगादड़। आवाज़ तो आ रही है। ये मैच खेलने यहाँ पे। हाँ दरख्त पे तो आएंगी ना, दरख्त तो उनका घर है ना गुलेरियों का यार। बताते हैं मतलब इसको। अच्छा पीपल का नहीं है। हाँ पीपल का है पूरा, पीपल का है। हसनैन बहुत फ़ायदेमंद है ये 24 आवर्स ऑक्सीजन देता है। ये 24 आवर ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है ये, बहुत अच्छा। इधर आए थे ना कमरा बरसात में, इधर हमने गाड़ी खड़ी करी थी, वो ले आते ना मेहरान गाड़ी में आए थे इधर बारिश के दिनों में। सलमान वाली? हाँ। अबे धक्का स्टार्ट। नहीं अपन ने जो ली थी मेहरान, जो अच्छी थी। भाई इतना बड़ा कॉलेज है पर यहाँ कोई नहीं दिख रहा है ना। आपको कुछ दिखा यहाँ पे? हवा है और वो है ना गुलेरियाँ और जानवर, बहुत सारी गुलेरियाँ। और हम 3 बंदे और कुछ लड़के वहाँ पे क्रिकेट खेल रहे हैं। हाँ तालपुर कॉलेज। तालपुर वालों ने दान में दी थी ये। अच्छा हाँ तालपुर वालों ने दान में दी थी ना। ये शायद आई थिंक मेन गेट है, ये भी क्लोज हुआ हुआ। हाँ एक बच्चा रनिंग कर रहा है। अच्छा भाई गफूर भाई ने अपने एक दोस्त को पकड़ लिया है और बोले चलो हमें चलो दिखाओ कहाँ पर हैं बहुत सारे चमगादड़। हसनैन अब देखेगा बहुत सारे चमगादड़, डरेगा तो नहीं ना? डरने वाली चीज़ है। डरने वाली चीज़ है, पीछे पड़ जाती है ना वो। चलो देख, गफूर भाई ने बोला था बहुत सारी हैं। मतलब यार चलो चेक तो करें, अपनी आंखों से देखूंगा मैं। ये बीच में आई है। चलो देखते हैं भाई, लेट्स सी कि बहुत सारी चमगादड़ हैं या नहीं है, या कहीं चली गई हैं। बहुत सारी देखनी है ना यार, 1-2 तो देखी हुई है। बहुत सारी बताई थी, बहुत सारी का मतलब समझ जा भाई। बहुत सारी तो बहुत सारी है। दोबारा जा रहे हैं हम भूत बंगले के करीब। हसनैन लिसन, हसनैन कुछ सुना? हसनैन आता यहाँ पे आवाज आ रही है सीरियसली यार। ओ यार सीरियसली यहाँ पर आवाज आ रही है। ओह शिट, कहाँ है हसनैन? सच्ची से चल दिया। ओह माय गॉड, मारेंगे तो नहीं, आएंगे तो नहीं बाहर भाई?
लाइट से भागेंगे मगर इधर से देखो मतलब इधर से नजर आ रहा है। हाँ ये पूरे कमरों में भरे पड़े कमरे में भरी हुई है, हजारों के तादाद में। बाहर नहीं आएंगी, बाहर लाइट से आएंगे ये भाई बता रहा है। लाइट से बाहर आ जाएंगी। हाँ ये किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचाती? नहीं नहीं नुकसान के लिए ऊपर आजा आजा फ्रेश चला ले जाऊँ। चलो आगे देखेंगे। ये देखो अहमद भाई, ये देखो अहमद भाई, देखो जबरदस्त यार, कैसी उड़ी है। टोकला पहन के आगे भी चले जाओ। और भी है। चलो भाई टोपला पहन लेता हूँ, अपना हुडी पहन लेते ना। तो ओह शिट यार, वाह हसन आ तो। अबे देख तो यार, सीन तो देख, क्या हॉरर सीन हो रहा है। अबे हॉरर मूवी चल रही है या तो कोई। देख अपने शहर में कहीं भी ऐसी जगह नहीं होगी। नहीं गफूर भाई, कहीं भी ऐसी जगह नहीं है, डरावनी जगह। डरावनी जगह दिन के अंदर, दिन के अंदर। वो देखो ना कितनी फट रही है, वो आ रहा ही नहीं हमारे करीब। वो देखो हसनैन की ऐसी फट रही है देख के। हसनैन बोला भाई मैं नहीं आऊँगा करीब। आवाज़ ही देख रहा, कितनी खौफनाक आवाज़ है। ओए ओए यार, वो कितनी छोरी है, बच्चे दे दिए ना बहुत सारे हैं। और पंछी जितने हैं वो भाई, इतनी बड़ी बड़ी है, वरना ये छोटे होते हैं। बहुत बड़ी बड़ी है भाई, उधर भी है भाई, सुराग इतना है इतनी बड़ी है भाई, इतना है। इतनी चमगादड़ कभी पहले हमने तो एक नहीं देखी थी, तुमने तो पूरा झुंड दिखा दिया। बहुत दिखा दिया तो भाई, बड़ी डेंजर थी चमगादड़। तुम खुद ही नहीं आ रहे थे, तुमको जब भी लेकर आए तुमको पता नहीं थी जगह। जगह नहीं, वो फिर ये चौकीदार है ना। हाँ अभी अरे अब बाहर भी आ गई, अरे बाहर भी आ गई, गफूर बाहर भी आ गई। सही, ऊपर भी बैठी हुई है शायद ये। अबे ये भी गफूर बड़ी बड़ी, छोटी भी नहीं है, सारी बड़ी हैं। देखो ऊपर भी बैठी हुई है भाई, ये तो बहुत बड़ी हैं। निकलता है घूर भाई, यहाँ पर ये गिरोह वही होता है जहाँ पर कोई भी आए जाए नहीं, और ये बंद जगह है। अच्छा लग रहा है ये इधर क्लासेस भी चलती नहीं है ना। क्लासेस कहाँ चलती है घूर भाई, जो मतलब पढ़ाई कहाँ पर होती है? अच्छा ये बाहर जो है इधर क्लासेस होती है। अच्छा इस जगह पे पढ़ाई होती ही नहीं है अभी नहीं होती, बंद है काफी सालों से। जब होगी तो फिर ये बंदोबस्त करेंगे इसका कोई। अच्छा भाई लाखों की तादाद में है, लाखों हजारों हजारों तो हैं, जब भागेंगे सैकड़ों सैकड़ों है भाई, सैकड़ों। देखो भाई यहाँ इंसान पढ़ रहे हैं, वहाँ पे चमगादड़ पढ़ रहे हैं। वो हमारी गवर्नमेंट ने चमगादड़ों के नाम कर दिया जगह। कौन सी? बोलो तुम चले जाओ नहीं यार, तू हमारे साथ चल। नहीं अच्छी बात। टू बी ऑनेस्ट बड़ा डर लगा, और आपको तो हसनैन के डर से अंदाजा, हसनैन तो करीब ही नहीं आया। हसनैन क्यों नहीं आया, थोड़ा क्लोज तो आता। मैंने ये हॉरर फिल्मों में देखा है। अच्छा लेकिन ये रियल सीन में तो बाबा, किसी को शूटिंग करनी है तो आ जाए। शूटिंग के लिए तो आया। कोई भाई भाई बहुत सारी थी, सैकड़ों के हिसाब से, सैकड़ों के हिसाब से। वो साउंड उनका कैसा चू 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 कदम जैसे क्या साउंड था। बंदा अकेला हो और ये साउंड सुने मत भाई, कैसा लगेगा? उसको अटैक कर दे, अटैक कर दे कैसा मजा। अगर अबे एक आध चिपक जाए ना तो उसका काम तमाम। अगर सारे मिलके चमचे तो काम हो जाए। हाँ एक ही काम बजा देगी, एक ही काम बजा देगी, चुमट जाती है ना, एक ही काफी होती है अगर एक चिपक जाए ना। ये तो भाई सैकड़ों के हिसाब से थी यहाँ पे भाई। लिटरली बहुत डरा मैं आज ना, इतना डर मुझे कभी नहीं लगा। अब टाइम भी बहुत हो गया, ऑलमोस्ट 4:30 बज गया। हम निकलते हैं टन मोहम्मद खान से, फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।